हेलो दोस्तों, वेलकम आवर यूट्यूब चैनल एनएस मेडिसिन में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के बारे में। सूखी खांसी में कौन सा मेडिसिन लेते हैं? इस मेडिसिन को लेने से आपको 2 या 3 खुराक में ही सूखी खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। आइए हम जान लें इस मेडिसिन का नाम। प्लीज़ मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए हम जाने इस वीडियो में इस टेबलेट के बारे में। इस मेडिसिन का नाम है कोफ QDX टेबलेट। यह सिप्ला कंपनी द्वारा बना हुआ है। इसमें 3 कॉम्बिनेशन सॉल्ट मिलकर बने होते हैं। इस मेडिसिन में फेनिलएफ्रिन 5 mg, क्लोरफेनामिन मैलिट 2 mg और तीसरा डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, ये तीनों कॉम्बिनेशन से यह दवा बना हुआ है, जिसका नाम कोफ QDX टेबलेट यह सिप्ला कंपनी द्वारा बना हुआ है। अब हम जानेंगे इसके यूजेज। यह ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में, दूसरा बिना बलगम वाली खांसी में, तीसरा खांसने में दिक्कत, गले में जलन, गला सूखा सूखा लग रहा हो, बिना कफ वाली खांसी जो वास्तव में गले में दर्द, गले में जलन और ज़्यादा खांसते खाते सीने में दर्द होने लगता है, उसमें यह मेडिसिन का यूज किया जाता है। जिन लोगों में एलर्जी के साथ साथ सर्दी जुकाम जैसे लक्षण देखने को मिल रही हो, जैसे बंद नाक, छींके आना, नाक का बहना, आँख से पानी आ रहा हो, तब इस मेडिसिन का हम यूज करते हैं। इस मेडिसिन का यूज एलर्जी और खांसी दोनों को ठीक करने में कार्यरत है। ये दोनों को ठीक करता है। अब हम जानेंगे ये कैसे लेते हैं, यानी इसके डोजेस के बारे में। एडल्ट में और चाइल्ड में कितना कितना दिया जाता है, कब दिया जाता है, आइए हम जान लें। एडल्ट में 1 गोली सुबह, 1 गोली शाम खाना खाने के बाद। बच्चों में आधे गोली सुबह, आधे गोली शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं। इसे लेने से 1-2 खुराक में आपका ड्राई कफ ठीक हो जाएगा। इस तरह मेडिसिन से रिलेटेड मेरा वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए।